दोस्तों, अगर आप कभी जंगल या गांव के खेतों में इस पौधे को देखें तो इसे घास फूस समझकर मत उखाड़िए। इसका नाम है काइलिंगा ब्रेविफोलिया, जिसे काइलिंगा खरपतवार भी कहा जाता है। देखने में ये सुगंधित घास जैसा लगता है, लेकिन इसकी पहचान है इसके सिर पर लगी सफेद रंग की छोटी फलियां। गाँव में ये घरों के आगे पीछे आसानी से मिल जाती है, लेकिन लोग इसे बेकार समझकर नष्ट कर देते हैं। जबकि हकीकत ये है कि पुराने समय के बुजुर्ग इसे औषधि की तरह इस्तेमाल करते थे। वे इसे अच्छी तरह धोकर लहसुन के साथ पीसते थे और इसका पेस्ट बनाते थे। ये पेस्ट कई तरह की देसी उपचारों में काम आता था, जैसे घाव भरने, सूजन कम करने और दर्द शांत करने में। दोस्तों, ये कोई साधारण पौधा नहीं बल्कि हमारी परंपरा और ज्ञान का खजाना है।